एक सूखी पहाड़ी पर चिड़िया की चोंच से एक छोटा सा सेब का बीज गिरा, जहां ना मिट्टी थी ना नमी, बस पत्थर ही पत्थर थे। एक दिन एक तितली ने देखा कि बीज धूप और गर्मी से मर रहा है, तो वह रोज सुबह उस पर पानी की कुछ बूंदें डालने लगी। धीरे धीरे बीज फूटा और समय के साथ वही पौधा बड़ा होकर लाल लाल सेबों से बड़ा पेड़ बन गया। पहाड़ी सुंदर लगने लगी और चारों ओर खुशबू फैल गई। पर एक दिन गर्म लू चली, सब पत्ते और फल झुलस गए। कुछ हफ्तों बाद नया पौधा उगा। तितली मुस्कुराई, फिर रो पड़ी, क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं